अगर घर में बच्चों को सर्दी खांसी हो रही है तो ये घरेलू उपाय एक बार ज़रूर ट्राई करें। सबसे पहले तो हम जो अगरबत्ती भगवान को लगाते हैं उसको लेंगे और उस पर विक्स को अच्छी तरीके से पूरे में लगा देंगे। फिर इसके बाद में अपन उसको अच्छे से रगड़ देंगे पूरे अगरबत्ती के ऊपर, ताकि विक्स अच्छे से पूरी अगरबत्ती के ऊपर लग जाए। और इसी तरह हम दोनों अगरबत्ती को अच्छे से विक्स लगा देंगे और फिर उसके बाद उसको जला देंगे, ताकि बच्चे को सांस लेने में आसानी हो